अस्सलाम वालेकुम। काजी सजाद हुसैन काजी एसोसिएट के प्लेटफॉर्म से मुखातिब हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैसल टाउन फेस 1 के अंदर बी ब्लॉक में जो हाउस कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसकी सेकंड छत की पोरिंग हो रही है, जिस पे अल्हम्दुलिल्लाह सुबह से काम स्टार्ट है और आधी छत इस टाइम तैयार हो चुकी है। छत के अंदर काफी सारी चीजें जो कि शटरिंग होते हैं, उसके बाद फिर स्टील का काम किया जाता है। स्टील की कंप्लीशन के बाद फिर आपको काफी सारी चीजें हैं जिसकी एहतियात करनी पड़ती है, बिलखसूस छत में जो हमारे इलेक्ट्रिक्स के पॉइंट होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के पॉइंट्स को खास तौर पर जो जब व्हील बेर और छत के ऊपर रेडियां चलती हैं तो उसमें बड़ी एहतियात से उनको सेव किया जाना चाहिए, ताकि बाद में प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। जब पाइप कोई बंद हो जाते हैं तो फिर इसमें आपको इसको पाइप को ट्रेस करने में काफी सारा टाइम तकलीफ होती है, जिसकी वजह से वहां पे आपको पानी लगाना पड़ता है, फिर देखना पड़ता है कि जी कहाँ से डैमेज है, फिर छत काटनी पड़ती है। तो इसलिए बहुत एहतियात की जरूरत होती है छत के अंदर जब आप इलेक्ट्रिसिटी के पॉइंट गए। उसके बाद फिर उसके नीचे जो गटियां दी जाती हैं, स्पेसर दी जाती है, वो बहुत जरूरी होती है ताकि कोई भी छत जो स्टील होता है वो शटरिंग के ऊपर रग ना लग रहा हो। नीचे कवर स्पेसिंग कवर बहुत लाजमी होता है, तो इसकी कवरिंग के लिए इसको चंद गटियां दी जाती हैं जिसमें ये एहतियात के तौर पे ताकि ये नीचे स्टील लग ना सके। उसके बाद फिर छत का काम स्टार्ट किया जाता है और एक ही रुख लेना चाहिए। जब छत का काम स्टार्ट हो एक कॉर्नर से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि एक कॉर्नर से आप स्टार्ट करेंगे फिर दोनों साइडों से कंक्रीट को डालते हैं कि किसी भी जगह पे आधे घंटे से ऊपर ज्वाइंट नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ बहुत ज्यादा एहतियात नहीं की जाती, इस चीज को खास मद्देनजर नहीं रखा जाता। एक साइड से स्टार्ट कर देना, फिर दूसरी साइड से जब आप कंक्रीट कर रहे होंगे वो आपका ज्वाइंट बन जाता है। अगर ज्वाइंट बन भी जाए लेट सपोज, तो आपको अपॉक्सी वगैरह काफी सारे मटेरियल डालने पड़ते हैं जिसमें एसबीआर वगैरह बिलखसूस जो कि ज्वाइंट के लिए बहुत मुफीद होती है। वो अगर मौके पर ना हो तो फिर आपको जब भी ज्वाइंट की ऐसा आ जाए तो एक तो उसके ऊपर जगह को खुरदरा कर लेना चाहिए, जगह स्टेपर में हो, खुरदरी हो, और उसके ऊपर फिर आप नीरू डाल के अगर आपको जरूरत पड़ भी जाए तो आप इसी तरह इस ज्वाइंट को कंप्लीट कर सकते हैं। ये भी शॉर्ट टर्म के आधा घंटा घंटे के दरमियान अगर ये चीज हो, इससे ऊपर अगर हो तो फिर आपको एक बड़ी एहतियात की जरूरत पड़ जाती है कि आप एसबीआर वगैरह इस्तेमाल करें। इसके साथ जो फिर जब छत भरते हैं उसमें बहुत सारी चीजें देखी जाती हैं। जब आपकी जो स्टेयर होती है वो भी छत के साथ अमूमन भरी जाती है। एक बंदा छत के साथ काम कर रहा था, क्योंकि अमूमन आप अगर काम कर रहे हो 30-60 के घर के अंदर तो आपको जो स्टेयर रखनी पड़ती है वो बहुत क्लोज रखनी पड़ती है, जगह बहुत ज्यादा लेती है। इस वजह से आपको जब स्टीयर में राउंड अबाउट गोलाई घूमती है तो इसमें समोसा टाइप वगैरह बनानी पड़ती है ताकि आपको जगह भी कम दरकार हो और आपका काम भी पूरा हो जाए। बाकी मटेरियल की देखभाल के लिए लाजमी है कि जब कंक्रीट का मटेरियल इस्तेमाल हो उस पर नजर होनी चाहिए कि आया कि ये रेडियां जो है ना 1:4 की रेशो पूरी डाल रही हैं, उसमें फुल भरी हुई ना हो, आपकी प्रॉपर रेडियां हो। तो इसलिए इस चीज को बहुत मद्देनजर रखा जाता है। और थर्ड वन, जब आप कंक्रीट कर रहे हो तो आपको पानी का बहुत केयर करनी पड़ती है कि छत के अंदर जो पानी आप इस्तेमाल कर रहे हैं जो कंक्रीट के अंदर वो बहुत मुनासिब होना चाहिए, ना कि बहुत ज्यादा पानी हो और ना कि मटेरियल सख्त हो, ताकि उसको वाइब्रेट करने में, उसको अपनी जगह लेने में मजबूती हो जाए। इसके बाद जब आप फिर इसके ऊपर लकड़ी का आप जब ऊपर अल्मुनियम की फट्टी वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो आपको लकड़ी की फट्टी, लकड़ी का गरमाला वगैरह या लगा लेते हैं। बाजू का हमारे यहाँ देखा गया है कि लकड़ी का गरमाले के साथ आप लगा देते हैं, लोहे का भी बाजू का लगाते हैं। तो इन चीजों से कोशिश करें कि छत के ऊपर सिर्फ एल्युमिनियम की फटी ही इस्तेमाल की जाए। अगर कोई जगह खराब भी हो जाए तो उस पैच को ठीक किया जा सकता है उसी टाइम, क्योंकि इसकी वजह अगर आप लोहे का लगाएंगे तो इसके ऊपर जब ट्रीटमेंट होगी, ये फाइनल छत है, इसके ऊपर ट्रीटमेंट होगी चिप्स वगैरह की या कोई आप रूफ प्रोटेक्शन करते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप छत को इस हिसाब से करें कि कहीं पे भी आपकी स्पेस जो है ना वो नॉर्मली खुरदरी रहे। तो ये चीजें होती हैं एहतियात में छत के तौर पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं जिस तरह बेहतरीन छत कंप्लीट जबरदस्त किस्म की फट्टी के साथ लेवल के ऊपर, फिर इसके साथ केंडा होता है। जब छत आप भर रहे हो तो आपको छत का केंडा वक्तन फवक्तन इसको चेक करते रहना चाहिए। केंडा ये होता है कि आप 5 इंच 5.5 इंच छत भर रहे हैं, आप वो एक स्टील के ऊपर एक तार लपेट के 5.5 इंच का केंडा बना ले, फिर आप उसको बार बार जहां पे भी काम फट्टी फाइनल हो जाए उसमें आप जाके इसको चेक कर सकते हैं आया कि 5.5 इंच थिकनेस पूरी है, ताकि ये प्रॉब्लम भी दूर हो। तो इन चीजों की बहुत एहतियात की जरूरत होती है। तो काजी एसोसिएट का फॉर्म आपके लिए हाजिर है।